अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आज वैसे बहुत स्पेशल दिन है। आज मैंने जाना है शूटिंग रेंज पे और मैं अपनी गन लेके जा रहा हूँ। ओके, तो ये जो है मेरी गन है। मैंने इसके साथ एक्स्ट्रा मैगज़ीन लिए थे, मैंने पिछले ब्लॉग में बताए थे अगर आप लोगों ने नहीं देखा। ये है मैगज़ीन्स इसके एक्स्ट्रा। वेट, ओके, सो दिस इज़ हाउ इट्स गोना लुक। अच्छा, ये अभी मैं आ गया हूँ शूटिंग रेंज में। तो ये भी हम लोग अपने लोड कर रहे हैं मैगज़ीन्स। ये M4 है, ये ग्लॉक है और ये CF98 है। सही है, चेक दिस आउट। It's loaded now. लेफ्ट साइड। Finished. Loaded. empty। Frame के दे। दोबारा हुआ। Okay, glasses. Ready? Go. Ready? Good. Ready? Start। CF98 pistol 9mm caliber. नाइस। خو ډېر ښه نشان قسم دی. Naturally. وګوره 15 دانې خو خالي دلته والي دي په مین ټارګټ. ټول چې کم دی د پسټل هغه دی کمال دی. نه ماړه یار. د چې کم ټریګر دی ډېر زیات سموث دی ایز کمپیر ټو ادرز. اور بل د دې خو سایټ یې دونه کلیر نه دی. باقي چې کم د دې ټریګر دی ډېر زیات سموث دی. شوټینګ ټارګټ شوټینګ کې ډېر هیلپ ورکوي دا. کدی په بل پستول بریډ وغیرہ را واخلې هم ډېر اکوریټ دي. مین چې کم دی د پستول کمال دی. صبر دا چې کوم دی های وے سایټ سے دا بلاک ته پاره دی ایریډیم سایټ اور دا په امازون وغیرہ باندې په $80-89 باندې دی
पाकिस्तानी रुपीज़ के समथिंग 18,000 20,000 उड़ेगी ना शानदार शॉटगन साइट्स थी ट्रू ग्लो थी कम दी हाईवेज एंड ट्रू ग्लो डिफरेंट अगर दी द नाइफ थी कम दी जर्बर अमेरिकन ओरिजिनली द नाइफ की कीमत दे द नाइफ तकरीबन दा 4,500 नवाले तो डिफरेंट मॉडल्स दी के बिया 5,000 6,000 पर रिश्ता दिया ना जी कम दे सी सेड रिकॉइल स्प्रिंग्स दी इसे रिकॉइल वगैरह कमी की आगे और नोट द ग्रिप्स थी कम चला सिगवे या द P226 कम अगर दे ब्रेटा दे दागे ला पार दा ग्रिप्स ही रबर वाला दा चिकम दे दा पिस्टल होल्ड को लोके दे रगा वर्क की अदरवाइज दा नूर शिजुन चिकम दी अगर दी दा हंटिंग की उसकी दा डक सवास की अच्छा और ये इसके साथ एम्यूनेशन बेच रहे हैं ये दाम खर्च वाला पारे दा पैलेट्स थी पैलेट्स दा सोनम दा उस लका दा दी दा 357 अगर दे और दा चिकम दे PCP एयरगन की यूज की गई है ना पैलेट दा तकरीबन दा 9mm नम दा घट कैलिबर के राजी दा खोडे लका दा चिकम दा PCP एयरगन दा लीथल नहीं दे यार बुलेट दे दा खैर خدا دا چې اوس ته په KPK کې خو زما په خیال چې هغه نه دی و دې لپاره به مو اوس لایسنس جوړی ایرګن لپاره چې کوم دی एयरगन लपा लाइसेंस है اوس هغه یې لپاره هم لایسنس دی کوم چې PCB कैटेगरी अच्छा ये एम्यूनेशन बेस्ड और ये स्टील पैलेट्स भी इसके पास काफी ये कितने का है ये एक ये डब्बा प्राइस तो इसका कंफर्म नहीं है डेटाबेस में चेक करना पड़ेगा सही है ठीक कोई मसला नहीं लेकिन ये एम्यूनेशन दा कम राउंड सी दा ये जो है ये 45 ACP राउंड है 45 ACP गन है आपके पास इसका गन है हमारे पास ये टॉर वो जो थॉमसन ऑटोमेटिक गन है ठीक ठीक दा कम राउंड या दा खोडे जोर राउंड जा खैर या बस दा 222 राउंड्स दी खुदा का शवी दी डैमेज राउंड है हां अच्छा इधर इनके पास अगर ये राउंड ये 22 हॉर्नेट के है ये हंटिंग के लिए यूज होते हैं ये जो है ये 300 मैग्नम की है अच्छा अच्छा ये जो M24 लॉन्ग रेंज नहीं ये जो लॉन्ग रेंज अच्छा, शूटिंग होती है 300 मैग्नम है ये विंचेस्टर मैग्नम इसकी काफ़ी रेंज होती है ये 300 मैग्नम है इनके पास 22 कैलिबर में भी है 22 के ये जो है ये CCI के है अमेरिकन और इसके साथ ये जो स्लग वगैरह पैराशूट राउंड है ये शॉटगन के होते हैं ठीक है हाँ सही है ये थॉमसन गन है 45 ACP कैलिबर है फुली ऑटोमेटिक एंड सेमी ऑटोमेटिक ऑप्शन के साथ ये 308 में M24 SWS स्नाइपर और ये 8mm की बुलेट इसमें यूज़ होती है ये थी SS शूटिंग रेंज इधर आप आ सकते हैं इनके बहुत अच्छे पैकेजेस हैं आप वन टाइम आना चाहें तो 1000 रुपीज़ आप खाली देंगे और अगर आप मेंबरशिप कराना चाहें तो मेंबरशिप बहुत अच्छा ऑप्शन है आपको एक साल की मेंबरशिप होती है और काफ़ी चीप होती है तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है अगर आपको वो शूटिंग के साथ शौक है तो हवाई फायरिंग से आप बचे रहें क्योंकि इलीगल काम है तो ये जगह आ सकते हैं यूनिवर्सिटी टाउन पे लोकेटेड है